कबड्डी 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 कबड्डी। चल बेटा रेड, दिखा दे आज। भाग रेड भाग, ऐसा भाग कि मिल्खा शर्मा जाए। ओ तेरी, बच गया बच गया बच गया बच गया, मर गए मर गए मर गए। हाँ? खुल गया सिमसिम, बच गया। वो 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 पंछी की जान लोगे क्या? वाह अपन गया अंडे का ऑमलेट। मैं उड़ रहा हूँ। नहीं मैं उड़ नहीं सकता। मैं तैर नहीं सकता हूँ। बदतमीज। हाइशा। नहीं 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 नहीं, मैं तो पार्टी वाला जोकर हूँ। ओह नो, छोटा पैकेट बड़ा धमाका। अब वैसे तुम डर रहे हो कि डरा रहे हो? आ जाओ। नहीं नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं। हैप्पी बर्थडे। ओह हेलो दोस्त, आपको बहुत बुरा लग रहा होगा कि आप इतने लेट हो गए। अरे नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, मैं लेट नहीं हूँ। आप टाइम देखिए ना, आपने कहा था 12 बजे से पहले। ऐसा क्या? तो अब तुम लेट हो गए क्या? वैसे कहाँ मर गए थे? अरे पूछो मत यार, मैं तो लगभग पार्टी के लिए। और ये क्या है? ओ ये, हाँ ये रहा आपका हैप्पी बर्थडे केक। और ये गिलहरी, और ये हमारी तरफ से मुफ्त। मैंने बहुत कोशिश की केक को सही सलामत लाने की, लेकिन हुआ यूं कि मुझे भी थोड़ी सी चोट लग गई है। तो क्या दिख रही है? सुना डार्लिंग, एक तो ये जोकर 1 घंटा लेट आया है, ऊपर से केक का हलवा बना के लाया है। इसकी वजह से हमारे बेटे की पार्टी फ्लॉप हो गई है। दोबारा ऐसी हरकत करो तो बेकार के बहाने मत बनाना। तुम अपनी गलती मान लेना। 1 मिनट, मैं बहाना नहीं बना रहा। सर मैं सुबह देर से उठा और गोचू की तरह आपके केक में गिर गया। बहाना नहीं है, मैं डूबते डूबते बच गया। कान खोल के सुन लो, इस केक के पैसे तुम दोगे। क्या कहा? पैसे मैं दूंगा? तो और कौन देगा? आपको शायद अच्छा ना लगे, लेकिन जब आपने इतना अच्छा आइडिया दे ही दिया है तो क्यों ना मेरा भी एक आइडिया सुन लीजिए। ये बिल मुझ पर फटे इससे पहले क्यों ना ये केक आपके ऊपर फटे। और भी बहाने सुनने तो सुनो, मैं पागलों की तरह किसी तरह से लेकर आया हूँ ये शुगर फ्री केक। मतलब क्या होता है ये शुगर फ्री केक, और इसे कौन खाता है? हाँ, अपनी बकवास बंद करो। दफा हो जाओ। इतनी जल्दी घर आए मेहमान को केक नहीं खिलाओगे? ये केक तो बढ़िया है यार, आप भी खाइए, इसे अपना ही घर समझिए। इनका थोबड़ा है तो प्लेट की क्या जरूरत है? हाँ? ओह एक और बात तो मैं भूल ही गया। हाँ, मुझे आपसे पूछना था कि आपको हमारी सेवा कैसे लगी। उससे पहले कि मैं यहाँ से दफा हो जाऊं, क्या देंगे आप मुझे? 1 स्टार, 2 स्टार, 3 स्टार? और भूलिएगा नहीं, केक के साथ गिलहरी फ्री थी, तो गिलहरी के बारे में भूलिएगा। मुझे माफ कर देना, गलती हो गई। बधाई हो, लड़का हुआ है।